और नहीं वो इधर चलेगी ना, इधर मैं क्या उधर आए लेटा ये नजर आए जूम कर वो किधर चलेगी। है जी उस्ताद काशी मेहर साहब के शागिर्द हमजा हाँ। दुबई वाले, उनकी मादी बैटरी या लाइटों में चेक करें जरा। ये देखिए उस्ताद के बिल्कुल साथ जाल रखा हुआ है, क्या बात है ये यार, चेक करें जरा। क्या बात है, खप्पे डाली हुई है, मादी सुबह से उड़ी हुई थी। और ये देखें कि उस्ताद की छत पे ना बैठ जाए, नहीं वो शागिर्द की छत पे बैठी है। ये देखें वो नीचे उस्ताद का शागिर्द खड़ा हुआ है हमजा, ये चेक करें, वो नीचे उसके अब्बू भी खड़े हैं। क्या बात है, क्या बात है।